सबसे घटिया चीज़ दैट कैन हैपन टू अ मैन काइंड इज़ कि उसकी नाक बंद हो जाना, ज़ुकाम हो जाना, सबसे घटिया बात है भाई। ये वाला नॉस्ट्रल मुझे ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कहाँ है ये पता नहीं कौन से शिमला विमला घूम के आ चुका है भाई, ये बंद हो चुका है। ये ऐसा लग रहा है राइट साइड तो मेरी बिल्कुल डेड हो चुकी है। ऐसा लग रहा है इस वाले हिस्से में सर के इतनी ज़्यादा सुइयाँ चुभ रही हैं लेजिट। लेकिन ये भी नॉस्ट्रल में तो ओहो हो बहुत मज़े आ रहे हैं। छींकें भी सिर्फ यहाँ से निकल रही हैं भाई, यहाँ से कुछ नहीं है। ये डेड है, ये पागल हो चुकी है।